वेलकम पापा, देखो मेरठ का घर। ये तुम्हारा ये क्या रखा है तुमने अब्दुल बारी? ये मिट्टू है, मेरा पेरेंट होते हैं। ये तुमने चूहे वाले केज में बर्ड रखा हुआ है, तुम्हें पता है? हाँ, तो मैं इसको ढूंढ के लाया हूँ। अरे तो ढूंढ के लाया, इसको चूहे के केज में क्यों रखा है तुमने? अबे ये देखो, ये चूहे का केज है, इसे हाथ मत लगाना। मुझे नहीं हाथ लगाता। और क्या है तुम्हारे पास? और यहाँ पे मेरा अंडा है। अच्छा, यहाँ पे इसने अंडा रखा हुआ है। अंडा, ये अंडा किधर है? हमें दिखाओ, निकालो इसको। अंडा निकालो, हमें दिखाओ। अंदर के बाद खोलता है ना। ये किस चीज का अंडा है? ये मिट्टू का है। ये अब्दुल बारी कह रहा है ये इस परिंदे का अंडा है। आइए चलते हैं, परिंदा देखते हैं। अब्दुल बारी चलो, हमें दिखाओ। ये रहा। कहाँ है? ये रहा। ये अब्दुल बारी का परिंदा। अब्दुल बारी निकालो इसको। निकालने कैसे आप बंदे? अरे निकालो ना, डरते क्यों हो? वो डरता मुझे से कैसे निकाले?